नमस्कार दोस्तों, मैं शिव हरीश सिंह राणा ईजा की रसोई में आप सभी का स्वागत करता है। और आज मैं बनाने जा रहा हूँ बेसन की लप्पी और मेरे साथ हैं शेफ शंकर। एक तू है, एक जान है, दोनों तुझ पे कुर्बान है। एक मैं हूँ, एक ईमान है, दोनों तुझ पे, हाँ तुझ पे, दोनों तुझ पे कुर्बान है। एक दिल है, इश्क भी तू, मेरा प्यार भी तू, मेरी बात साथ जज्बात भी तू, परवाज़ भी तू, रूह सांस भी तू, मेरी सांस नाच और हयात भी तू, मेरा राज भी तू, पुखराज भी तू, मेरी आस प्यास और लिबास भी तू, मेरी जीत भी तू, मेरी हार भी तू, मेरा राज राज और मिजाज भी तू। मेरे इश्क के हर मकाम में, हर सुबह में, हर शाम में एक रुतबा है, एक शान है, दोनों तुझ पे, हाँ तुझ पे, दोनों तुझ पे कुर्बान है। एक दिल है, एक दिल है, एक जान है, दोनों तुझ पे कुर्बान।